बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। मेरा नाम है ख्वाजा मोहम्मद उमर और आप देख रहे हैं बाइक में पीके। So gentlemen, I'm back again with another motorcycle and this time ये just motorcycle नहीं है, ये it is a dream of many। काफ़ी सारे लोगों का ख्वाब है ये जो इस वक्त मेरे सामने खड़ा है। This is called Yamaha R6 उर्फ़ आम में कहा जाता है इसे पाकिस्तान में। This is basically 2011 मॉडल और ये थर्ड जनरेशन है R6 की। जो फर्स्ट जनरेशन थी उसमें काफ़ी सारे प्रॉब्लम आ रहे थे, सेकंड जनरेशन थी उसमें काफ़ी सारे प्रॉब्लम आ रहे थे, जिनमें मेन प्रॉब्लम जो था जो फ्रंट ब्रेक्स का था वो बहुत ज़्यादा था। फिर इसके क्लस्टर का बहुत ज़्यादा इशू था फर्स्ट एंड सेकंड जनरेशन में। थर्ड में इसमें जिसे हम मैकेनिक ज़बान में सर्वा कहते हैं, सर्वा ब्रेक वो कहते हैं, तो सर्वो जो है उसमें थोड़े बहुत इशू आए इसके फ्रंट में। अदरवाइज इट इज़ क्वाइट बेटर दैन द प्रीवियस टू जनरेशंस। बाइक बहुत आउट क्लास है। चलिए बढ़ते हैं, पहले इसकी स्पेसिफिकेशंस जान लेते हैं और उसके बाद हम इसके ऑनर को बुलाएंगे एंड देन वी विल टॉक अबाउट दिस बाइक। कितने में ख़रीदा, जो भी बात होती है ऑनर से वो इंशाल्लाह करेंगे और कोशिश करेंगे आपके तमाम सवालों के जवाबात उसी ऑनर इंटरव्यू में हो जाएं। सबसे पहले बढ़ते हैं इसकी स्पेसिफिकेशंस जानते हैं और फिर बुलाते हैं इसके ऑनर को। सो लेट्स गो एंड चेक आउट। सो गाइस, स्पेसिफिकेशन आपने जानी। अभी हम बुलाते हैं इसके ऑनर को और फिर उनसे गपशप लगाते हैं थोड़ी सी। तो ओवर टू मिस्टर ऑनर। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? ठीक ठाक। तभी ठीक है आपकी? अल्हम्दुलिल्लाह। सुनाइए जी, क्या हाल चाल है आपका? ठीक ठाक, अपना तारुफ कराइएगा ऑडियंस को। मेरा नाम अब्दुल हादी है और मैं मानसरा में रहता हूँ और ये मेरा R6 600 है जो मैंने 6 महीने पहले लिया। 6 महीने पहले आपने लिया। अच्छा, दिस इज़ वेरी गुड न्यूज़ फॉर मानसरा पीपल बिकॉज छोटा सा सिटी है मानसरा। अभी हमारे पास काफ़ी सारे यहाँ भी हैवी बाइक्स आ चुके हैं और ये उन लोगों के लिए एक थोड़ा सा आई ओपनिंग चीज़ है जो लोग कहते हैं कि लोग जैपनीज़ बाइक ख़रीद नहीं सकते पाकिस्तान में या जैपनीज़ रख नहीं सकते। तो मानसरा इज़ अ वेरी स्मॉल टाउन, बहुत छोटा शहर है, लेकिन यहाँ भी काफ़ी सारे हैवी बाइक्स देखने को मिलते हैं। बड़े शहरों की तो बात ही और है। तो ये तमाम लोगों के लिए ऑल ओवर द वर्ल्ड जो समझते हैं कि पाकिस्तान सिर्फ चाइनीज़ बाइक अफोर्ड कर सकते हैं या ख़रीद सकते हैं, तो वी गॉट हीप्स ऑफ जैपनीज़ बाइक। और अभी आप इसकी कीमत सुनेंगे आप परेशान हो जाएंगे। तो स्टार्ट कीमत से ही करते हैं। हादी भाई बताइएगा, ये बाइक अराउंड कितने में पड़ा आपको? ये मुझे तकरीबन 11 लाख का पड़ गया फ़ाइनल। 11 लाख का फ़ाइनल पड़ गया और 2011 मॉडल है? जी बिल्कुल। अच्छा, ऐसे ही तो कोई उठ के बंदा जाके बाइक नहीं ख़रीद लेता है। इवन 70 भी हम लेने जाते हैं, 50 दफ़ा उसकी रिसर्च होती है, सारी चीज़ें हम देखते हैं। तो इससे पहले या इसको लेते हुए क्या रिसर्च कर रहे थे आप और किस किस्म का बाइक लेना चाह रहे थे? इससे पहले मैंने रिसर्च की थी टारो GP1 पे, लेकिन उसको फिर हमने इग्नोर कर दिया था। उसका रीज़न ये था कि अगर हमने एक चाइनीज़ बाइक ही लेनी है और उस पर इतने ज़्यादा पैसे लगाने हैं, उससे बेहतर है हम एक अच्छा बाइक ले लें जो हमें ज़्यादा क्वालिटी भी दे, उसका साउंड भी अच्छा हो और जेन्युइन बाइक हो। तो एक चाइनीज़ बाइक लेने से बेहतर हमने यही समझा कि थोड़े से पैसे और डाल दें और एक ब्रांडेड बाइक ले लें। ठीक है, तो वो टारो का जो बाइक आप ले रहे थे सिंगल सिलेंडर था, डुअल सिलेंडर? वो डुअल सिलेंडर था। तो डुअल की जगह 4 सिलेंडर आपने ले लिया? हाँ जी। फिर उसके बाद बस R6 हमें अच्छी कीमत में मिल रहा था। अच्छा, हमने सोचा कि ये तो बहुत अच्छी डील है। तो वो जस्ट एक मुआवजा कर रहे हैं हम कि टारो GP आपको कितने में पड़ रहा था वो डुअल सिलेंडर? और 350 सीसी था, 250 था? वो 400 सीसी है आई थिंक। 400 सबसे ऊपर वाला मॉडल होगा वो। हाँ जी। और उसकी कीमत थी उस टाइम 6,50,000। ये 6 महीने पहले की बात है? हाँ जी। अब तो वो कहीं से कहीं चली गई, 7.5 से तो ऊपर। हाँ जी बिल्कुल। ठीक है, तो अक्लमंदी इसी में थी कि 2-4 और डाल के तो ब्रांडेड चीज़ ले लें। अच्छा, अब एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन आपसे कि काफ़ी सारे लोग कहते हैं कि इसमें जो प्रॉब्लम्स हैं जी, अच्छी बातें तो बहुत ज़्यादा है, दिस इज़ द बीस्ट ऑफ द बाइक, बट
जो बुरी बातें हैं सबसे पहले आप अपनी ज़बानी बता दें कि आपको 6 महीने में क्या लगा इसमें चला के कि यार सबसे मेन इशू अगर ये ना होता तो ये बाइक आउट क्लास था। सबसे इसका मेन इशू जो मुझे लगे वो हीटिंग का लगे, और जैसा कि मानसरा एक छोटा सा शहर है और रोड बिल्कुल छोटे छोटे और ट्रैफिक बहुत ज़्यादा है, सही, इस वजह से बाइक आपको थोड़ा तंग करता है। लेकिन अगर आप एक बड़े सिटी में चला रहे हैं तो ये बहुत अच्छी बाइक है। ठीक है, तो अपार्ट फ्रॉम हीटिंग और कोई ऐसा इशू नहीं है जिससे तंग ऐसा और सच मुझे कोई नहीं लगा। और जो अच्छी बातें वो भी बता दें एज अ ऑनर जो आपने एक्सपीरियंस किए हैं इस पे। अच्छी बात इसकी है कि मुझे किसकी एग्जॉस्ट की साउंड बहुत अच्छी लगी है। ठीक है, जो अभी हम आपको सुनाते हैं 1 मिनट में। और दूसरा इसका मुझे शेप बहुत पसंद है, और क्योंकि ये ट्रैक बाइक है तो स्ट्रीट बाइक्स और ये तो इस तरह नज़र आते ही रहते हैं, लेकिन ट्रैक बाइक को लोग देख के ख़ास तौर पे रुक जाते हैं। एग्जैक्टली, ये पर्पस बिल्ट बाइक है, दिस इज़ मेड फॉर ट्रैक्स ओनली, नॉट ट्रैक्स ओनली, स्ट्रीट बाइक भी है ये। लेकिन लोगों को एक मिसकंसेप्शन ये है कि इसको लेके हम नारायण का खान चले जाएं, इसको लेके हम मतलब बड़े दूर दूर टूरिंग के लिए चले जाएं। तो अकॉर्डिंग टू मी, और मेरा ख्याल है इनको भी अच्छी तरह एक्सपीरियंस हो चुका होगा कि ये एक मैक्सिमम 1 घंटे से ऊपर आप इस बाइक को नहीं चला सकते। सो गाइज, इस पे मैं आपको बैठ के बता देता हूँ, इसका राइडिंग पोस्चर जो है बहुत कमिटेड और बहुत एग्रेसिव है। ये किसी भी तरह कोई कम्यूटर बाइक नहीं है। अभी मैं जो वर्ड इस्तेमाल करने लगा हूँ हो सकता है आप ऑफेंड हो जाएं, लेकिन बिल्कुल आपकी तशरीफ़ पीछे से हवा में होगी और सर ऐसे होगा। तो किसी भी तरह 1 घंटा आप इस राइडिंग पोस्चर में बैठ के बाइक नहीं चला सकते अनटिल एंड अनलेस यू आर अ सुपरमैन, या मतलब यू आर स्ट्रांग इनफ। अदरवाइज़ हर आधे पौने घंटे बाद आपको रुकना पड़ेगा, आपको ब्रेक लेनी पड़ेगी आधे पौने घंटे की, ताकि आप रिलैक्स हो जाएं फिर चलाएं। तो ये काफ़ी एक बुरा किस्म का एक एक्सपीरियंस हो जाएगा टूरिंग का इस बाइक पे। ये बाइक किस लिए, जैसे आप देख रहे हैं, ये पोस्चर होता है ट्रैक के लिए ओनली। इवन स्ट्रीट्स में भी आप ऐसे नहीं जा सकते, आगे कुछ बम्प आता है और इतने लोग मरते हैं सिर्फ इसी वजह से। हर दूसरे दिन आपको खबर मिलती है कि R6 से गिर के मर गया, जिक्सर 600 से गिर के मर गया, R1 से। ये बाइक माफ़ नहीं करते, ज़रा सी गलती हुई यू आर गॉन। तो अभी हादी भाई भी यही बता रहे थे कि ये चीज़ मद्देनज़र रखनी चाहिए। छोटे शहरों में तो वैसे ही आप प्रोटेक्टेड ही रहते हैं, इतनी स्पीड ही नहीं मारते। इस्लामाबाद, लाहौर, कराची जहाँ रोड डबल हैं और काफ़ी खुले रोड है, हादसात भी ज़्यादा वहीं पे होते हैं, क्योंकि बंदा थोड़ा सा कंप्लेसेंट हो जाता है कि यार चलो खैर है, बड़ा रोड है मैं कर लूँगा। वो हो नहीं पाता, और एट द एंड ऑफ द डे पुलिस वालों ने रखे हुए होते हैं, बैरिक्स रखे हुए होते हैं, उनमें जाके लगते हैं और कहानी ख़त्म हो जाती है। तो ऑलवेज़ बी केयरफुल। अगर आप मुझसे पूछें, मैं अक्सर वीडियोस में बताता हूँ आई डोंट लाइक दीज मशीन्स। उसकी रीज़न मैंने आपको बता दी, ज़िंदगी अल्लाह पाक एक ही दफ़ा देता है, इसकी नज़र नहीं कर सकते। किसी अच्छे काम में बंदा वो हो जाए तो बेहतर है। मेरे नज़दीक टूरिंग बाइक बहुत पसंद है, मुझे बहुत पसंद है। अभी बुलाते हैं हादी भाई को और मज़ीद थोड़ी सी गुफ्तगू करते हैं और फिर उसके बाद आपको इसका साउंड टेस्ट कराते हैं। अच्छा जी हादी भाई, आपने जो 600 सीसी बाइक से वो देखे थे या डायरेक्ट इसी पे गए R6 पे? डायरेक्ट R6 पे गया था मैं। मेन रीज़न इसकी स्टाइलिंग है और हाँ जी बिल्कुल, इस प्राइस रेंज में ये सबसे बेस्ट ऑप्शन थी, इस वजह से इस पे ही गए। ठीक है, आई थिंक इसके अराउंड आपको जिक्सर भी मिल जाएगा और दूसरे बाइक भी 600 कावासाकी भी मिल जाएगा, निंजा। हाँ जी, CBR भी, होंडा भी अवेलेबल है। तो ये पहले आपने जहन में रखा हुआ था कि लेना तो R6 ही लेना? फिर पहले इस तरह सच नहीं था, लेकिन हम लोग बाइक देख रहे थे, लेकिन देखते देखते ही जब हमें एक बंदा मिल गया कि उसने अपना R6 सेल करना है, अच्छा, तो उसके बाद फिर दूसरे लोगों से मुलाकातें की और उनसे उनका ओपिनियन लिया। तो उनने कहा अगर R6 मिल रहे इस प्राइस रेंज में और 600 सीसी में आपको एक बाइक लेना है तो R6 ही बेस्ट है, आप R6 ले लें। ठीक है, तो रिग्रेट्स तो नहीं है, कोई पछतावा तो नहीं है कि ये इसकी जगह में वो ले लेता तो ज़्यादा? फ़िलहाल कुछ नहीं है, फ़िलहाल मैं इससे सेटिस्फाइड हूँ। वेरी नाइस। चलिए जी, हम ज़रा इसकी साउंड सुन लेते हैं। आप साउंड सुनाते हैं हमें इसकी। सो गाइस, अभी हम इसकी साउंड चेक करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लिटरली कान फाड़ आवाज़ है इसकी, लिटरली कान फाड़, बहुत ऊंची आवाज़ है इसकी।
तो इसके साथ आपने क्या योशिमुरा का लगा हुआ है। योशिमुरा का ओरिजिनल लगा हुआ है? हाँ जी जी। ठीक है, तो इसके साथ जो एग्जॉस्ट इन्होंने लगाया हुआ है वो भी योशिमुरा का आफ्टर मार्केट एग्जॉस्ट है, एंड इट मेक्स द साउंड इवन मोर बीस्टली। बहुत ज़बरदस्त ऑसम साउंड आती है इसकी। और यस, चलिए अब इसकी थोड़ी सी देखते हैं हम टेस्ट राइड, और उसके बाद इंशाल्लाह हम हादी भाई बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो वेरी मच। थैंक यू वेरी मच। और डू यू वांट टू सेल इट और व्हाट? मैं भी। अच्छा, इन फ्यूचर? जब इन फ्यूचर, अभी नहीं। हाँ जी, अभी तो नहीं। इंशाल्लाह जब इनका प्रोग्राम हुआ, फॉर सेल हुआ, डेफिनेटली वी गोना मेक अनदर वीडियो अबाउट इट, और वी लेट यू नो। अगर आपने ख़रीदना हुआ हादी भाई के उस वक्त न्यू वीडियो में इंशाल्लाह हम नंबर्स वगैरह दे देंगे। अगर आपने ख़रीदना हुआ आप इनसे कांटेक्ट कर सकेंगे और फिर ख़रीद लीजिएगा। आपका क्या ख्याल है और साउंड कैसी लगी इस बाइक के, आप डेफिनेटली डू लेट मी नो। थैंक यू सो वेरी मच फॉर वाचिंग दिस वीडियो। चलिए आप देखिए टेस्ट राइड और हमें दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़, अस्सलामु अलैकुम।